यह जो प्रकृति के साथ मेरे जो पल है ना, बहुत अनमोल है। सूर्य की मध्यम सी किरण, बारिश का मौसम और धूप निकली हुई, और ये हवाएं पत्तों को मुझे पंखा करती हुई, इससे बढ़िया क्या हो सकता है। किसी आलीशान राजा महाराजाओं की सियासतदान भी नहीं ऐसी नहीं हो सकती, ना किसी अमीर से अमीर लोगों के पास यह ऐसा वक्त हो सकता है जो अपनी पूंजीपति सोच से कमाने में लगा हुआ है। लेकिन मेरी अपनी एक दुनिया, मेरी अपनी एक जन्नत, और मेरा ये वक्त सिर्फ मेरा और मेरा है, और अभी मेरा ही रहेगा, और इसमें मेरा ही अधिकार है।